जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू पीके प्रॉपर्टीज़। ये जो आप जगह देख रहे हैं ये फार्म हाउस है और कैमरास वगैरह लगे हुए हैं यहाँ पे। ये तकरीबन 4 कनाल के ऊपर ये फार्म हाउस बना हुआ है और ये 4 कनाल जो है ये साथ बिल्कुल ज़मीन है चौरस। इसका नहर का जो है वो छोटी नहर का इसका जो फ्रंट है वो तकरीबन कोई 250 से ऊपर का फ्रंट है। तो फ्रंट ज़्यादा है, 250-300 फुट का इसका फ्रंट है छोटी नहर का राजा जंग की। और ये फार्म हाउस है, 4 कनाल पे बना हुआ है फार्म हाउस और बाकी 4 कनाल जो है वो ऐसे ही है। ये आप देख सकते हैं अच्छा काम हुआ है, 4 दीवारी हुई भी है, एक तरफ शेड बना हुआ है ये। और ये कुछ 1-2 कमरे वगैरह बने हैं। ये फ़िश के लिए जो है वो इन्होंने उसके लिए बनाया था पूल। तो ये टोटल 8 कनाल जगह है, 1 एकड़। और अभी फ़िलहाल यहाँ पे मुर्गी वगैरह डली हुई है, ये आप देख सकते हैं। इसको पोल्ट्री के फॉर्म पे भी यूज़ किया जा सकता है और इसको साथ साथ अगर डेयरी में कन्वर्ट करना चाहें, डेयरी फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहें तो वो भी किया जा सकता है, क्योंकि काम आप अंदर देख सकते हैं बहुत अच्छा काम हुआ है। तो इसको जो है इजीली डेयरी में भी कन्वर्ट किया जा सकता है। ये कैमरास वगैरह लगे हुए हैं यहाँ पे, सीसीटीवी कैमरा लगे हुए हैं। मेन रायवेंड कसूर रोड से सिर्फ 1 किलोमीटर होगा मैक्सिमम। और अच्छी कंस्ट्रक्शन हुई है। ये 2 कमरे बने हैं, किचन बना हुआ, वॉशरूम बना हुआ अंदर। ये फ़िश फार्म बना हुआ है और उसके साथ ये पोल्ट्री के लिए जो है शेड बना हुआ है। इसको जो है आप एज अ पोल्ट्री पे भी यूज़ कर सकते हैं और अगर को डेयरी में कन्वर्ट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। मौज़ा इसका राजा जंग है, लाहौर के इसके ओनर हैं। जगह में कोई मसला मसाइल नहीं है, क्लियर जगह बिल्कुल 100%। 4 कनाल के ऊपर ये फार्म हाउस बना है और 4 कनाल इसके साथ है ज़मीन। तो अगर आप लोग देखना चाहें, विज़िट करना चाहें तो हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।